कहा जाता है कि इस महिला को अचानक एक पॉपकैट दिखा जिसका पंजा एक मेटल ट्रैप में फंसा हुआ था। जब ये महिला उसके पास उसकी मदद करने के लिए गई तो वो घबरा गया। उसे नहीं लगा था कि महिला मित्र मेरी मदद करने के लिए आई हैं। लेकिन जैसे ही महिला ने अपनी ढाल को नीचे रखी और उसकी आंखों में देखा तो वो धीरे धीरे शांत हो गया। जब महिला ने ट्रैप को खोलना शुरू किया तो अपनी जगह पे चुपचाप खड़ा रहा और राहत तब मिली जब वो फाइनली आजाद हो गया और उसने अपनी आंखों ही आंखों से महिला को थैंक यू भी बोला।